फुलसीरा कबूतर जो मैं पेश करूँगा आप लोगों के पास, काले पत्ती का, लोग कलसीरा भी बोलते हैं। हर जगह के अपनी अपनी बोली है, कोई फुलसीरा बोलेगा, कोई जालदार कहेगा, मगर हमारे यहाँ इस कबूतर को काले पत्ती का फुलसीरा बोला जाता है। ऐसे तो फुलसीरा दो पत्ती का, एक ब्लू पत्ती का भी होता है, तो कहीं कुछ और नाम लिया जाता है, कहीं कुछ और नाम लिया जाता है, मगर ज़मानिया में ब्लू पत्ती और काले पत्ती का फुलसीरा, कलसीरा यही बोला जाता है। हर जगह का अपना अपना एक ये होता है, नाम रखा जाता है। खैर, ये जो कबूतर हम आप लोगों को दिखलाने जा रहा हूँ, माशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। ये देखिए कबूतर कलसीरा, लगभग मेरे यहाँ 24 साल से है मेरे पास। 5 साल इसको मैंने उड़ाया, 94, 95, 96 ये इतना दिन इसको मैंने उड़ाया। उड़ाने के बाद फिर इसको हमने रोक लिया, क्या कि इसकी नस्ल जो है चौपट हो रही थी। यही एक कबूतर बचा है यार, इसकी उम्र लगभग अभी हमको नहीं दे 24 से कम नहीं होगी। आँख दोनों चौपट है, दोनों में आँख में मोतियाबिंद है, इस साइड भी, इसमें भी है। इसी आँख से जरा मरा जो है फटा ऐसे चना हम इसको भरते हैं। ऊपर की नोर ये जो है अगर झटके से अगर हम भीज दें तो गिर जाएगी, क्योंकि एकदम ये हो गया, एकदम जड़ छोड़े हुए है इसमें। माशाल्लाह इसमें ये मेरा है, जो कि 24 साल से ऊपर का ये कबूतर लगभग हो चुका है। 4 साल इसको मैंने उड़ाया, उसके बाद से इसका खानदान माँ बाप सब साथ खत्म हो गया। ये है इसकी एक पोती है, 2 बच्चे हुए हैं और बच्चे हैं इसके।